जय शंकर की दीपक भाई, रक्षाबंधन आ रहा है भाई, कोई ऑफर निकाला? प्रीमियम क्वालिटी भी चाहिए और ऑफर भी चाहिए। जय शंकर की मेरे भाई, आपके दीपक भाई की दुकान पे प्रीमियम क्वालिटी तो मिलेगी। आइटम आप देख सकते हो, प्राडा पैंट रहने वाली है फुल बेल बॉटम में, जिसके साथ शर्ट भी डबल कलर की रहने वाली है मेरे भाइयों। केवल रेट 1100 रुपए। स्ट्रेट फिट पैंट का कॉम्बो 1000 रुपए में, जिसके साथ शर्ट डबल शेड में रहने वाली है, केवल 1000 रुपए। जैपनीज पैंट और जैपनीज शर्ट का कॉम्बो केवल 800 रुपए। सिंपल फॉर्मल पैंट और इसके साथ शर्ट केवल 700 रुपए। ये तो रेट रहने ही वाले हैं। इसके साथ साथ जो हमारा दोस्त हमारे अकाउंट को फॉलो करके आएगा और इस वीडियो को 10 लोगों को शेयर करके आएगा, उसके लिए रहने वाला ऑफर में एक गिफ्ट परफ्यूम। तो इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा उन लोगों पे शेयर करो जो रक्षाबंधन पे शॉपिंग करना चाहते हैं। जय शंकर।